तो भाई आज जो है हमारे पास एक और न्यू अनबॉक्सिंग वीडियो, ठीक है। तो इसमें है क्या, मैं बड़ा एक्साइटेड इसको देखने के लिए, बड़ी देर का रिसीव हुआ है लेकिन अभी तक खोला नहीं। इसको अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले फटाफट से। और इसको भी मैंने सेटअप कर लिया भाई, बहुत स्मूथ है ये भी। फटाफट से ये हमने निकाल लिया, पैकेट खा लिया, साइड पर करना। हाँ, तो भाई ये हमारे पास आज क्या हुई है, भाई हमारे पास एक स्टैंड आ गया, क्यूब स्टैंड। ये वैसे मैंने ऐसे ही खरीदा है शो ऑफ के लिए, पर शो ऑफ भी नहीं आ रहा है। मेरे पास कोई स्टैंड पड़ा नहीं था तो मेरा दिल कर रहा था लेने का, तो मैंने ले लिया। और ये मोयू की तरह से तुम लोग देख ही सकते हो, उसके ऊपर अपना कोई क्यूब रखते हैं। तुम लोग अपना क्यूब पकड़ोगे। हाँ तो भाई क्यूब भी आ गया हमारे पास, इसको रखते हैं अब। एक सेकंड, ये रखना कैसे है? क्यूब ये सोल्व है यार, ये क्यूब है टॉयज का, लेकिन ये रखा नहीं जा रहा। ये तो नहीं कि इस पे मोयू का क्यूब रख सकते हैं हम? ऐसा कोई चक्कर तो नहीं, मैं मोयू का भी क्यूब पकड़ लेता हूँ। तो भाई साहब ये मैंने 2x2 भी पकड़ ली, इसको मैं साइड में कर देता हूँ। और 3x3 भी पकड़ ली, दोनों स्क्रैम्बल है। छोड़ो, अभी हम इसके ऊपर रख के देखते हैं कि आता है। और ये तो फटाफट आ गया, लेकिन स्क्रैम्बल अच्छा नहीं लग रहा। ये तो नज़र ही नहीं आ रहा स्टैंड। स्टैंड थोड़ा सा पीछे करो। नहीं यार, स्टैंड नज़र नहीं आ रहा। इससे पहले एक मेरे पास ये भी चीज़ है यार, ये कोई स्टैंड नहीं है, ये भी लोकल चीज़ है मार्केट में। ये स्नूकर के साथ आती है। स्नूकर को, छोटे छोटे स्नूकर होते हैं, उनको सेट करने के लिए। ये बहुत बकवास है, हमको दर्जन का है। छोड़ो, इसको ट्राई करते हैं एक और दफ़ा। भाई ये वैसे, मैं तुम लोग को नीचे का व्यू दिखाता हूँ, रुको जरा। टोटली व्यू तुम लोग अब देख सकते हो यार। मोजू नीचे लिखा हुआ है, साइड से इस तरह का है कुछ, इधर से इस तरह का है कुछ। अब वापस उसी एंगल पे चलते हैं। भाई हिल क्यों रहा है? हाँ ठीक है भाई, वापस आ गए हैं। और ये बेसिक सा स्टैंड है, इसकी क्वालिटी बहुत लोकल है। तभी देखो ये कितना ज़्यादा पर। जैसे मेरे पास एक स्कैम भी हो गया मेरे साथ। मैंने तो कोई ना, मुझे लगा शायद ये मल्टी कलर मैंने ऑर्डर करना था, तो मुझे लगा शायद ये कोई 5-6 आएंगे, लेकिन ये सिर्फ एक ही आया यार। एक तो बहुत गंदा स्कैम है। तो बस यार, आज की वीडियो बेसिक से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सब्सक्राइब कर दो, सब्सक्राइब भाई प्लीज़।